जो हमारी इजी सी ड्राइंग है, वेरी इजी, वो बन चुकी है। आई होप आपको ये ड्राइंग अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो हर आगे आने वाली वीडियो है ड्राइंग से संबंधित उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। देखिए दोस्तों, हमने नॉर्मल डॉम्स कलर पेंसिल और मार्कर की सहायता से इस ड्राइंग को बनाया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।